जंगल में मोती और चिंकी नाम के दो छोटे बंदर रहते थे। वे हमेशा साथ रहते, पेड़ों पर कूदते, फांदते और फलों से खेलते थे। जंगल के बाकी जानवर भी कहते थे कि उनकी दोस्ती बहुत गहरी है। एक दिन गांव से कुछ शिकारी आए। उन्होंने एक पेड़ के नीचे फलों की टोकरी रखी और उसके ऊपर जाल बिछा दिया। चिंकी, जो बहुत भूखा था, उसने मोती से कहा, मोती, चलो फल खाते हैं। मोती ने उसे रोका और कहा, चिंकी, मुझे ये सही नहीं लग रहा। लेकिन चिंकी ने उसकी बात नहीं मानी। जैसे ही चिंकी ने एक फल उठाया, जाल उस पर गिर गया। वो जोर जोर से चीखने और छटपटाने लगा। मोती ने पूरी ताकत से रस्सी खींची और अपने दांतों से उसे काटने की कोशिश की, लेकिन जाल बहुत मजबूत था। शिकारी दौड़कर आए और उन्होंने चिंकी को पकड़ लिया। उन्होंने उसे पिंजरे में डाला और ले गए। मोती पेड़ पर बैठा रोता रह गया और उसकी आंखों से आंसू रुक ही नहीं रहे थे। उस दिन के बाद मोती हमेशा अकेला हो गया। वो अब भी पेड़ों पर कूदता था, लेकिन उसके चेहरे से हंसी गायब हो चुकी थी। हर रात वो आसमान की ओर देखता और सोचता, काश मैंने चिंकी को और ज्यादा रोक लिया।